أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مسائل زندگی میں ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے آج ایپیسوڈ نمبر 702 ہے اور آج ہمارے اسٹوڈیو مہمان ہیں حجت الاسلام جناب مولانا زکی حسن صاحب قبلہ ہم ان کا استقبال کرتے ہیں اور آپ کے جو سوالات ہیں وہ ان کی خدمت میں پیش کرتے ہیں لیکن اس سے قبل کہ یہ سوالات اور جوابات کا سلسلہ جاری ہو میں ایک بار عرض کر دوں کہ یہ ایک بار پھر میں اپنے گھر سے شوٹ کر رہا ہوں اور وہ اس لیے آپ کو آگاہ کر رہا ہوں کہ یقیناً بہت سی جگہ پر لاک ڈاؤن کی کچھ تھوڑی یعنی کہ گورنمنٹ نے جو ہے وہ کنسیشن دیا ہے لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وبا ختم ہو گئی ہے بلکہ سوشل ڈسٹینسنگ برقرار رکھنی ہے اپنا تحفظ کرنا ہے یہ لاک ڈاؤن کا جو کنسیشن ملا ہے یہ اکنامک کو بوسٹ کرنے کے لیے ملا ہے یہ وبا ختم نہیں ہوئی ہے آئیے ہم سب پروردگار سے اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پوری دنیا سے ہمارے پورے ہندوستان سے تمام ناظرین کرام کو تمام مومنین مومنات کو اس مرض سے محفوظ رکھے اور جو اس میں مبتلا ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو مکمل شفا عطا فرمائے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ مہینہ جو ذیقعد کا مہینہ ہے اس مہینے کی یہ ابتدائی تاریخیں ہیں اور ان تاریخوں میں دو عظیم ولادتوں کی مناسبت سے ان دنوں کو دہے کرامت یعنی اللہ کی کرامت کے 10 دن کے عنوان سے جانا جاتا ہے اس دہے کرامت کی ابتدا اس عظیم المرتبت شہزادی جنہیں جناب معصومہ قم کے نام گرامی سے پہچانا جاتا ہے ان کی ولادت باسعادت کی تاریخ سے شروع ہوا ہے اور یہ دہائے کرامت جا کر مکمل ہوگا ہمارے 8ویں امام امام علی رضا علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت باسعادت پر وہ عظیم امام کے جن کا لقب ہی رؤوف ہے اور آپ سارے شیعوں کے لیے ہی نہیں بلکہ تمام انسانوں کے لیے ایک ایسی پناہ گاہ ہیں جہاں پہنچ کر تمام شکستہ دلوں کو تمام ٹوٹے ہوئے دلوں کو سکون اور اطمینان حاصل ہوتا ہے 11 ذی قعد جو ابھی نیکسٹ فرائیڈے کو انشاءاللہ آ رہی ہے امام کی ولادت باسعادت کی تاریخ اور اس سے پہلے شب جمعہ آپ کی شب ولادت ہے میں ان دونوں ولادتوں کی مناسبت سے اور اس دہائے کرامت کی مناسبت سے اپنے تمام ناظرین تمام سامعین اور اس پروگرام کو دیکھنے والے تمام مؤمنین کی خدمت میں دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس آرزو کے ساتھ کہ پروردگار ان عظیم شخصیتوں کے فیض کی بنا پر تمام انسانیت کو اس کورونا کے مضر اثرات سے محفوظ فرمائے اور روئے زمین کو اس کورونا سے مکمل طور پہ نجات مل جائے پروردگار تمام مؤمنین کی دلی حاجتوں کو بھی قبول فرمائے آئیے چلیے دیکھتے ہیں وہ پہلا سوال جو مرد مؤمن کی طرف سے آیا ہے وہ کیا ہے اور اس کے جواب کو پھر پیش کیا جائے میرا نام ناصر علی ہے میں رائے پور چھتیس گڑھ سے بول رہا ہوں میری بیوی جو ہے نا کافی بیمار رہتا میں نے کافی علاج کرایا ہوں اور وہ قدم چلتا ہے تو وہ چکر کھا کے گر جاتی ہے سمجھے اور میں یہی چوتھا مرتبہ ہے فون کر رہا ہوں میرا بھائی شامل کیوں نہ کرے شامل کرو گے تب تو وہ بتائے گا اور میں جب آیت لکھے گا تو پھر بولوں گا کسی سے اور میں پڑھا لکھا نہیں ہوں ان پڑھ آدمی ہوں پروردگار اس مرد مومن کی فیملی کو ان کی وائف کو شفا عنایت فرمائے ہم سب پروردگار سے ان کے حق میں دعا کرتے ہیں اور جیسا کہ اس مرد مومن نے اپنی پریشانی کے بیان کے ساتھ ساتھ کسی دعا کے بارے میں پوچھا ہے تو میں عرض کر دوں کہ روایت موجود ہے مولا اور آقا امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام سے انہوں نے سورہ الحمد سے متعلق یہ جملہ ارشاد فرمایا کہ ہیا شفا من کل داء اِلَّا السام یعنی الموت فرمایا تمام بیماریوں کا علاج اس سورہ الحمد میں موجود ہے سوائے موت کے
सारी बीमारियाँ। लिहाजा आप किसी साफ और शफाफ प्लेट तश्तरी के ऊपर ज़ाफ़रान से सूरह अलहम्द को लिख लें और या किसी से लिखवा लें और उसको धोकर आप बीमार को पिला दें, इंशाल्लाह यकीनन परवरदिगार आलम उनको मुकम्मल सेहत और शिफा इनायत फरमाएगा इंशाल्लाह। आइए अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। मैं नाजमुल हक कहते हूँ, मेरा तुम रायगंज से कहते हैं। एक क्वेश्चन था, वो क्वेश्चन है जो कुरान तिलावत करने का माने क्या होता है। हमारे भाई ने सवाल पूछा है कि कुरान मजीद की तिलावत किसे कहा जाता है। तिलावत कहते हैं किसी चीज़ को पढ़ना, और इसी बिना पर कुरान मजीद की तिलावत और कुरान मजीद की किरात को बड़ी अहमियत हासिल है। चूँकि किताब मुकद्दस है लिहाजा तिलावत और किरात भी मोहतरम है। तिलावत पढ़ने को कहते हैं, किरात भी पढ़ने ही को कहते हैं। अच्छे अंदाज से सही तौर पर कवानीन की रियायत के साथ अगर कुरान मजीद की तिलावत की जाए तो इसी को किरात करना भी कहते हैं और तिलावत करना भी कहा जाता है। अगले सवाल की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं अली भाई बोल रहा हूँ बॉम्बे से। मेरा ये सवाल है कि कोई एक शख्स की जैसे अपने बुराई में जैसे बने, कोई एक कुछ ताकीद करना है, को आगाह करना है कि ये शख्स गलत है, और वो मतलब इस्लाम में मदद जैसा किसको की जा सकती है, बेनमाजी कोई मदद करना जायज है, और कोई शख्स मोमिन करता है तो उसको बोलना, उसको आगाह करना जरूरी है। ये मेरे को जावेद भाई मौलाना से सवाल करना है, क्योंकि एक बंदे मोमिन फॉरेन में जाता, अब वो ऐसे जो कोई इंडिया में मदद करता है जो हकदार नहीं भी है, और हकदार है भी है तो बेनमाजी है, नमाज से कोसों दूर है, ना रोजे ना रमजान के रोजे ना नमाज है, तो देखो जायज है कि नहीं जायज है खरीदना। बहुत बहुत शुक्रिया, खुदा हाफिज़। हमारे भाई ने सवाल पूछा है कि आया बेनमाजी की मदद करना सही है, या हकदार तो है सिर्फ नमाज छोड़ता है, या फिर उस इंसान की मदद करना जो हकदार नहीं है। मैं ये बात वाज़े कर दूं कि हमारे वहाँ ज़कात की तकसीम के मौके पर तो ये शर्त है कि बेनमाजी को ज़कात की रकम न दी जाए, लेकिन जहाँ तक बकिया इमदाद की बात है, इंसान का मिसाल के तौर के ऊपर किसी को सदका देना, या इंसान का किसी को चैरिटी के तौर पे कुछ रुपए रकम दे देना, तो ऐसे मौके पर ज़रूरत को मद्देनज़र रखा गया है कि अगर ईमान रखता है, मुमिन है, तो उसे दे सकते हैं। लेकिन अगर इस रकम की बिना पर वो गुनाह में मज़ीद इजाफ़ा हो रहा हो, मिसाल के तौर पर इंसान मदद करे और जिसकी बिना पर खुदा न खास्ता वो जाए उस रकम से उस शय को ख़रीद के लाए जिसे इस्लाम ने हराम किया है, और फिर उस रकम को इस्तेमाल करे, तो फिर वहाँ पर मना किया गया है। लिहाजा इस बात को हमें जहन में रखना है। अच्छा, एक बात और हमें जहन में रखने की ज़रूरत है, मदद कभी कभी इंसान के हाथ पर रकम देकर की जाती है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो रकम वो इंसान खुद खर्च करे। हो सकता है उसकी जौजा बीमार हो, उनके इलाज के लिए खर्च करे, हो सकता है कि औलाद की तालीम की ज़रूरत है, वहाँ पर उस रकम को खर्च करे, तो ऐसे मौके पर उस बेनमाजी को भी रकम देना गलत नहीं है, नामुनासिब नहीं है। लेकिन अलबत्ता अगर हकदार नहीं है तो फिर वहाँ पर हकदार की तलाश करके उसे रकम देनी चाहिए, लेकिन रकम लेते वक्त ये मुअय्यन ज़रूर कर लिया जाए कि कोई डोनर अगर रकम दे रहा है तो ये कौन सी रकम है, ज़कात की रकम है, या खुम्स की रकम है, या फितरे की रकम है, या सदक़े की रकम, चूँकि सब के इस्तेमाल के मवारिद अलग अलग हैं। लेकिन मजमूई तौर पर मैं अर्ज़ करूँ कि जहाँ पर रकम दी जा रही हो या ली जा रही हो, शिकायत करने की इजाज़त नहीं है। किसी मर्द मोमिन के राज को किसी दूसरे इंसान तक पहुंचाना इस बात की इजाज़त नहीं है। लिहाजा हम आपको इस बात के लिए परमिशन नहीं दी गई है कि हम दूसरों की बुराइयों को किसी और से ले जाकर बयान करें, लिहाजा पूरी एहतियात इस सिलसिले में होनी चाहिए। आइए अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब्दुल नसीर नासिर लखनऊ से बोल रहा हूँ। ये बताइए, जो खुतबा जुमे में या दिया जाता है वो अरबी के अलावा उर्दू में भी दिया जा सकता है कि नहीं, क्योंकि उर्दू में अगर दिया जाएगा तो बर फकीर के लोग इसको
समझ सकते हैं और उस पर अपनी जिंदगी में अमल कर सकते हैं। अरबी में समझ पाना थोड़ा सा हिंदुस्तान के लोगों को, सारे मुसलमानों को मुमकिन नहीं। जी, हमारे बिरादर ने बात पूछी है कि क्या खुतबा जुमा सिर्फ अरबी जबान में हो या मकामी और लोकल लैंग्वेज में भी हो सकता है। खुतबा जुमा के दो पार्ट हैं, एक पार्ट में हम्द और सनाए परवरदिगार, सलवात पैगंबर इस्लाम और अहले बैत अथार के लिए है, ये वो हिस्सा है कि जिसे अरबी में पढ़ना है। माँ बकी वो जो तबलीग के जुमले हैं, उन जुमलों को लोकल लैंग्वेज में, हिंदुस्तान है तो यहाँ जिस इलाके में जो लैंग्वेज इस्तेमाल की जाती है और जिनको समझने वाला मजमा मौजूद है, उनकी ज़बान में बात या गुफ्तगू या तकरीर के दौरान वो बातें जो मौइज़ा वाज़ नसीहत कही जाती हैं उन्हें पेश किया जाता है। मैं हौज़े इल्मिया कुम में भी जिस ज़माने में था, नमाज जुमा में शिरकत करता था, वहाँ के ऊपर भी खतीब फ़ारसी ज़बान में भी अरबी के खुतबे के बाद फ़ारसी ज़बान में भी तकरीर फरमाते थे। इसी तरह से हिंदुस्तान के भी मुख्तलिफ़ इलाकों में जहाँ भी जाना हुआ, वहाँ भी तकरीबन यही सूरत हाल है। लोकल लैंग्वेज में भी खुतबे का कुछ हिस्सा बयान किया जाता है ताकि लोगों के लिए मुफीद वाक़ हो। अगला सवाल हम लोग ले लेते हैं। मेरा नाम नज़ीर अहमद है, अनंतपुर आंध्र प्रदेश से बोल रहा हूँ। मैं ज़कात के सिलसिले में एक सवाल करना था। मेरी बहन जी, वो तो उसके पास तकरीबन 7-8 तोले सोना है, मगर उसके जीने का पास कोई नहीं है, वो तकलीफ से जिंदगी गुजर रही है। वो उसके शोहर भी इंतकाल हो चुके हैं, दो बच्चे लड़के भी उसके पास है। अब मेरे ज़कात के पैसे मैं क्या उनको दे सकता हूँ क्या, क्योंकि उसके पास 7 तोले सोना है उसके पास। अब तो जरिया जीने के लिए कुछ जरिया ना है, प्लीज ये मसला हल कर दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। भाई ने ये सवाल पूछा है कि ज़कात की रकम क्या बेवा बहन को उनकी इमदाद के तौर पे दिया जा सकता है। बिल्कुल आपको इख्तियार है, अगर वो मुस्तहिक हैं, गरीब हैं, ज़रूरतमंद हैं, तो आप ज़कात की रकम को उन्हें दे सकती हैं। आइए अगला सवाल ले लेते हैं हम लोग। जी मौलाना साहब, अस्सलाम वालेकुम, लखनऊ से बात कर रही हूँ। मेरा सवाल है कि शरीयत में है कि अपने अजीजदारों से कतई ताल्लुक ना करें, उनसे मिलते जुलते रहें, लेकिन जब रिश्तेदार ऐसे हों कि जिनको हम लोगों का आना पसंद ना हो गुर्बत की वजह से या कोई और वजह से, तो क्या ऐसे लोगों से कतई ताल्लुक कर सकते हैं जिनको हम आना पसंद ही नहीं है, तो हम कैसे उनके घर जाएं? तो उनको नहीं पसंद है कि वो हमारे यहाँ आए, क्योंकि हम गरीब हैं, उनके पास दौलत है, तो ऐसों से दूर रह सकते हैं। शुक्रिया। हमारी बहन ने यह सवाल पूछा है कि आया वो बड़े और रईस रिश्तेदार के जो अपने गरीब रिश्तेदारों से मिलना पसंद न करें, इन लोगों से गरीब रिश्तेदार अपने ताल्लुकात को तोड़ सकते हैं या नहीं तोड़ सकते। इस्लाम की निगाह में अपने रिश्तेदारों से ताल्लुकात को तोड़ने की इजाज़त नहीं है, वो चाहे अमीर हो जाएं या गरीब हों। लेकिन हम जो तसव्वुर रखते हैं कि ताल्लुकात को बरकरार रखने के लिए घर जाना मिलना ही ज़रूरी है, ऐसा नहीं है। ताल्लुकात बरकरार रखने के माना ये हैं कि इंसान खैरियत मालूम करता रहे, जहां मुलाकात हो जाए बढ़ के सलाम करे, कोशिश करे कि उनके घर के हालात को मालूम करते हुए अगर कोई ज़रूरत हो तो उस ज़रूरत में उनके साथ खड़ा हो, खुशी के मौके पर, गम के मौके पर उनके इन दोनों तरह के फंक्शंस में शामिल हो। कुछ ना सही, आज के दौर में तो इंसान के लिए आना जाना ज़रूरी भी नहीं है। इंसान मैसेजेस के ज़रिए से अपने सलाम को भेजकर खैरियत दरियाफ्त कर सकता है। इंसान व्हाट्सएप के ज़रिए से, फेसबुक के ज़रिए से, इंस्टाग्राम के ज़रिए से, किसी भी ज़रिए, हत्ता नॉर्मल मैसेज के ज़रिए से भी इंसान मैसेज भेजकर अपने ताल्लुकात को अपने रिश्तेदारों से बरकरार रख सकता है। जाकर अगर ये महसूस हो रहा हो कि उसके घर, उसके दरवाजे पर जाने से बेइज्जती हो रही है, तो कोशिश करे कि दरवाजे पर न जाए, मिलने न जाए, लेकिन हाँ, ताल्लुकात बरकरार रहने चाहिए, फ़ोन के ज़रिए, बकिया लोगों के ज़रिए, हत्ता कोई बीच में ऐसा शख्स मिल जाए जो सलाम पहुंचा सकता हो, उसके ज़रिए से भी सलाम पहुंचाए। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इंसान उस अपने रिश्तेदार को अपनी ज़बान की अज़ियतों से बचा कर रखे, जो रवायतों में वारिद हुआ है, कफ़ुल अज़ा अनिल लिसान,
जबान की अजियत से अपने रिश्तेदार को बचा कर रखे, यह सबसे बड़ा सिला रहम है। सिला रहम को बरकरार रखना है। अगर उनके घर जाने के जरिए से ना हो तो बकिया जराए को इस्तेमाल करते हुए इंसान अपने रिश्तेदारों का ख्याल जरूर रखे। आइए अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। मैं बेंगलोर से बोल रहा हूँ, सैयद अब्दुल रब। मैं सैयद हूँ और मेरे कोई रिश्तेदार गरीब हैं, क्या अपने फुल ब्लड में क्या उनको ज़कात का पैसा दिया जा सकता है? जैसे भतीजा हो, भतीजी हो और भाभी हो, अगर उनकी कोई जरिए माश परमानेंट नहीं है तो। हमारे भाई ने सवाल पूछा है कि इनकी ज़कात जो इन्होंने खुद निकाली है, क्या अपने खूनी रिश्तेदारों को जो मुस्तहिक हैं इस ज़कात की रकम को दे सकते हैं? अगर वो मुस्तहिक हैं और इनके ज़कात के लिए इनको ये महसूस होता है कि वो मुस्तहिक हैं तो उनको देने में कोई मुश्किल नहीं है। अगला सवाल, आइए उसकी तरफ आगे बढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम वाहिद अली है और मैं कोलकाता से बोल रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि रमज़ान के बाद ईद का जो फितरा हम लोग निकालते हैं, तो वो फितरा मैंने निकाला, लेकिन लॉकडाउन होने की वजह से फितरा मैंने मुश्तक तक नहीं पहुंचा सका, तो क्या अभी ये लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद मेरी नज़र में अगर कोई मुश्तक है तो क्या वो फितरे की रकम को हम पहुंचा सकते हैं? ये सही है? वस्सलाम। जी, आप सवाल पूछा है हमारे भाई ने कि जिस फितरे की रकम को ईद के दिन निकाला था वो अभी तक लॉकडाउन की बिना पर नहीं दे पाए हैं। आप जितनी जल्दी आपके लिए मुमकिन हो उस रकम को मुस्तहिक तक पहुँचा दें ताकि वो जिम्मेदारी जो आप पर फर्ज की गई थी उसको आप पूरा कर सकें। अगला सवाल आइए सुनते हैं। सलामुअलैकुम, मेरा नाम जैनब है। मौलाना साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि अगर औरत अगर अव्वल टाइम पर नमाज पढ़े तो उसका अजान देना जरूरी है क्या? जी, हमारी बहन ने सवाल पूछा है कि क्या खवातीन के लिए अजान देना अव्वल वक्त नमाज अगर पढ़ रही हो तब उनके लिए भी जरूरी और मुस्तहब है? यकीनन ख़वातीन के लिए भी नमाज की अदायगी से पहले अजान और इकामत का कहना मुस्तहब है और मुस्तहब मुअक्कदा है, यानी बड़ी ताकीद के साथ इसको कहा गया है। लिहाजा अव्वल वक्त पढ़ें या किसी ताखीर से नमाज पढ़ रहे हों, किसी मजबूरी से, अपनी नमाजों से पहले अजान और इकामत ज़रूर कहें। मैं अगला सवाल लूँ, इससे पहले एक दरख्वास्त मैं आप सब से ज़रूर करूंगा कि जिस मौके पर आप अपना सवाल रिकॉर्ड करा रहे हों फ़ोन के ज़रिए से, उस मौके पर अपने टीवी को म्यूट कर दें, खामोश कर दें, ताकि पीछे से आने वाली वो आवाज़ आपकी आवाज़ को रिकॉर्ड कराने में कहीं ऐसी न हो जाए मध्यम के फिर आपकी आवाज़ गैर वाज़े रह जाए। लिहाजा अपने टीवी को म्यूट कर दें, उसके बाद आप अपने सवाल को रिकॉर्ड कराएँ। आइए अगले सवाल की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। मैं लखनऊ से बोल रहा हूँ, मेरा नाम सैयद जाफर मेदी है। मैं एक सवाल ये करना चाहता हूँ कि ये नमाज शब जो पढ़ी जाती है इसमें जो 8 रकत है, तो क्या हर 2-2 रकत के बाद तस्बीह फातिमा जहरा पढ़ना जरूरी है, या ये कर सकते हैं कि 8 रकत पढ़ने के बाद तस्बीह पढ़ी जाए? ये मेरा एक सवाल है, इसका जवाब चाह रहा हूँ मैं। हमारे भाई ने पूछा है कि नमाज शब की 8 रकतों में हर 2 रकत के बाद तस्बीह जनाब सैयदा पढ़ना है या 8 रकत मुकम्मल कर लेने के बाद इस तस्बीह को पढ़ना है? तस्बीह के पढ़ने का हुक्म यहाँ पर नमाज के बाद इस अंदाज़ में कि जिस अंदाज़ में वाजिब नमाज़ों के बाद है, यहाँ पर नहीं है। अलबत्ता अगर आप पढ़ना चाहें और पढ़ें तो यकीनन आप सवाब के मुस्तहिक हैं, लेकिन अगर आपके पास वक्त कम है तो आप 8 रकत मुकम्मल कर लेने के बाद पढ़ें, और अगर और वक्त कम है तो आप 11 रकत मुकम्मल कर लेने के बाद इस तस्बीह को पढ़ लें ताकि आपको सवाब मिल जाए। अगले सवाल को सुनते हैं। मैं एक सवाल पूछना चाहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। हमारे बेटे ने अपनी मर्जी से, बिना माँ बाप की मर्जी के बगैर उसने शादी कर ली है, और लड़की वो गलत किस्म की है, इसलिए उसको सबने घर से बाहर निकाल दिया, नाहक कर दिया है, तो क्या ये सही है? इसका जवाब बतलाएं। सवाल पूछा है हमारी बहन ने कि बेटे ने माँ या बाप से पूछे बगैर शादी कर ली, अब उस लड़की को माँ बाप ने अपने घर से, यानी जो बहू थी उसको अपने घर से निकाल दिया, क्या ये अमल सही है? और साथ ही साथ
बज़ाहिर आपकी बात से ये समझ में आया कि अपनी जायदाद से भी बेदखल कर दिया है। अगर आपके बेटे ने इस किस्म की गलती की कि आपको महसूस हो रहा है कि आपसे पूछे बगैर शादी कर ली, जो आपकी निगाह में गलती है, तो अब यकीनन इस गलती की बिना पे आपके दिल में नाराज़गी हो सकती है, लेकिन अब कोशिश करें कि अब ताल्लुकात बेहतर कर लें। और फिर बेटे को अगर आपने ये देखा कि वो ऐसी लड़की के साथ रह रहा है कि जो लड़की सही नहीं है, मुनासिब नहीं है, तो फिर आपने तो अपने लड़के को भी घर से निकाल कर ऐसी जगह पर करार दिया कि जहाँ पर उसके भटकने के ज़्यादा इम्कानात हैं। कम अज़ कम ये बेटा अपनी जौजा के साथ, आपके साथ अगर रह रहा होता तो ज़्यादा उसके संभलने के चांसेस थे। लिहाजा कोशिश करें कि दोबारा अपने घर को आबाद करें। और जहाँ तक जायदाद से बेदखल करने की बात है, शरई तौर पर आपके बेदखल कर देने के बावजूद अगर इंसान अपने बेटे को आक भी कर दे, उसको मीरास अपने बेटे को मीरास मिलती है, लेकिन फिर भी मैं ये बात आपसे कहूँगा कि बेहतर है कि आप अपने बेटे को समझाएं, उससे गुफ्तगू करें, उसको उसकी गलतियों की तरफ मुतवज्जे कराएं और हालात को बेहतर बनाने की कोशिश करें इंशाल्लाह। अगला सवाल हम लोग सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जी मेरा नाम मोहम्मद इरफान हुसैन है और मैं दिल्ली से बोल रहा हूँ। आपसे गुजारिश ये है मौलाना साहब कि हमारी अम्मी जिनका नाम बानो है और मेरा नाम मोहम्मद इरफान हुसैन, हम माँ बेटे कई दिनों से बीमार चल रहे हैं, परेशानी चल रही है। आपसे गुजारिश ये है कि आप अल्लाह से हमारे हक में थोड़ी दुआ कर दें कि जिससे अल्लाह हमें शिफा दे दे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मर्द मोमिन ने अपनी और अपनी वालिदा की बीमारी का जिक्र किया है। रब्बुल इज्जत की बारगाह में हम दुआ करते हैं कि इस अजीम शहजादी और अजीम इमाम की विलादत बासआदत की मुनासिबत से इस मर्द मोमिन को और इस मर्द मोमिन की वालिदा को और बकिया तमाम मोमिनीन को जो इस कुरए अर्ज पर बीमार हों, परवरदिगार उन सब को शिफाए कामिल आजिल इनायत फरमाए। आइए अगले सवाल को सुनते हैं। लखनऊ से बोल रहा हूँ गजनफर हुसैन। आपसे ये रिक्वेस्ट, ये बता दीजिए कि सूरह रहमान में फबे अय्य आलाय रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान के बाद क्या ये पढ़ना जरूरी है? लाबे शैम आलाय का रब्बे अज़ीब, ये पढ़ना जरूरी है या नहीं? बस इतना ही बता दीजिए, शुक्रिया। नहीं, इस जुमले को अपनी जबान पे जारी करना मुस्तहब है, बाइस सवाब है, वाजिब या लाजिम नहीं है। आइए अगले सवाल की तरफ आगे बढ़े। अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई, आप रमजान से नहीं आए हैं चैनल पे, रमजान पूरा गुजर गया, ईद आई, ईद पे भी आप नजर नहीं आए, आप बहुत याद आते हैं, अल्लाह आपको सेहत जिंदगी दे परवरदिगार। और जब दिन का दिन होता है तो हम टीवी लगाते हैं आपके सवाल का जवाब सुनने के लिए, तो दुआ ये है कि अल्लाह पाक आपको खैरियत से हो, अगर सुधर न करे कोई प्रॉब्लम है या कोई तबीयत खराब है तो आपको बताना चाहिए था। आपके नाजरीन जो है बहुत आपको चाहते हैं और आपके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह पाक आपको सेहत जिंदगी दे, दोबारा से आप चैनल पे आए और सबको अपने जवाबों से मुस्तफीद करें, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। मैं बहुत ही इस वक्त इमोशनल हो रहा हूँ, हमारी एक बहन और इस तरह से नाज़रीन इकराम, आप जो इस खाकसार को मसाले ज़िंदगी में मुसलसल देख रहे हैं, इतनी मोहब्बत करते हैं, इसका अंदाज़ा मुझे है। और मेरी बहन का जो सवाल है, यकीनन ये बहुत से दिलों की आवाज़ है और मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह ताला का शुक्र है, मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की इनायत है कि ये थोड़ी सी खिदमत करने की जो कोशिश है उसका सिला है कि लोग इसलिए चाहते हैं, हमारे बहन और भाई, हमारे बुज़ुर्ग, हमारे बच्चे, कि हम चैनल विन से पैगाम इंसानियत पहुंचा रहे हैं, पैगाम मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम नशर करने की कोशिश कर रहे हैं। बहन, मैं आपको ये बता दूं कि जो वबाई मर्ज़ कोरोना वायरस दुनिया में फैला है और हमारे हिंदुस्तान में और ख़ुसूसन मुंबई में काफ़ी हद तक ये फैल चुका था, जिसकी बिना पर जहाँ हमारा स्टूडियो है वहाँ तक पहुँचना बहुत ही मुश्किल था, ना सिर्फ मेरा बल्कि उलमाए कराम का भी, और आज भी यही हालात हैं तकरीबन। लेकिन जो माह रमज़ान अल मुबारक में और माह शव्वाल के अवायल में
जो दिक्कतें पेश आईं, टेक्निकल हिचेस थीं जिसकी बुनियाद पर हम आपकी खिदमत नहीं कर पाए, लेकिन आप लोगों की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल सेहतियाब हूँ। और लेकिन मैं हमेशा इस बात का ख्वाहां रहूँगा कि आप सिर्फ ना ये कि मेरे लिए बल्कि अराकीन चैनल विन के लिए, जो कैमरे के पीछे तमाम कारकुनान मेरे भाई काम कर रहे हैं, तमाम जिम्मेदारान चैनल विन, तमाम ट्रस्टीज़ और तमाम वो लोग जो के वाबस्ता हैं चैनल विन से, उन सब के लिए दुआ करते रहिए ताकि हम मज़ीद बेहतर से बेहतर तरीके से दीन की खिदमत कर सकें, आपके सामने इस प्रोग्राम को बेहतरीन से बेहतरीन तरीके से पेश कर सकें। बहुत नवाजिश है आपकी, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग दुआ में याद रखते हैं, और यकीनन आपकी दुआएं हैं जिसकी बुनियाद पर हम आज तक जिंदा हैं, और अल्लाह ताला आपकी दुआओं को मुस्तजाब करे। और हमारी भी दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम नाज़रीन किराम को अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, और मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े में आप तमाम सलामत रहें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मिसेस यूसुफ हूँ और मेरा शहर है मुंबई। मुझे सवाल करना था कि तकलीफ के बारे में जो कहा जाता है वो बहुत कंफ्यूजिंग है आजकल के दौर में, जब मिक्स मैरिजेज हो रही है तो उसमें कंफ्यूजन हो जाता है, तो किस तरह से फॉलो करना चाहिए सर, इसके ऊपर जरा थोड़ा रोशनी डालें। हमारी बहन ने सवाल पूछा है कि आज के दौर में मिक्स मैरिजिंग हो रही है कि जिसकी बिना पे तकलीद के लिए मुश्किल कभी कभी दरपेश होती है, शौहर किसी की तकलीद कर रहा है, जौजा किसी और की तकलीद कर रही है, शौहर के घर वाले किसी और के मुकल्लिद हैं, जौजा के घर वाले किसी और की तकलीद में हैं। इस किस्म के मसाइल ये दरपेश होते हैं। मिक्स मैरिजिंग में ये प्रॉब्लम नहीं है, बल्कि ये प्रॉब्लम सारी जगह आ सकती है। अपने ख़ास इंसान रिश्तेदारों में भी शादी करे तब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन दरवाक़े ये प्रॉब्लम है ही नहीं। प्रॉब्लम तो तब पैदा होती है कि जब दो मुख्तलिफ दुकानें हों कि जिनमें आपस में टकराव हो। यहाँ तो दो बुज़ुर्ग उलमा, दो बुज़ुर्ग मराजे, इनके दरमियान तो टकराव की गुंजाइश नहीं है। जब इन बुज़ुर्गों के दरमियान टकराव नहीं है तो उनकी तकलीद वालों में कैसे टकराव हो सकता है। अलबत्ता हर एक की जिम्मेदारी है कि अपने मर्जा की तकलीद के मुताबिक वो ज़िंदगी गुजारे। दूसरे को तकलीद चेंज कराने या दूसरे की तकलीद पे असरअंदाज होने का इख्तियार किसी को नहीं है। लिहाजा इस किस्म की मुश्किलात बहुत माइनर कभी कभी पैदा होती हैं, उनको घर में आपस में बैठकर बाहमी गुफ्तगू के ज़रिए से सुलझा लेना चाहिए। आइए अगला सवाल मालूम करें कहाँ से है और क्या पूछा गया है। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं शहनाज बोल रही हूँ। मुझे ना बहुत बड़ी तकलीफ है, मेरा आदमी मुझे छोड़ के 2 साल हो गए, मेरे 3 बच्चे हैं, ना बच्चों के पास आते हैं ना बच्चों से मिलते हैं, मुझे बहुत मैं तकलीफ में हूँ। मुझे कुछ ऐसा रास्ता बताइए जो इस रास्ते से मतलब कुछ प्रॉब्लम से मैं निकल सकूँ। वो ना मतलब बात करते हैं ना कुछ, यहाँ तक के खाना पीना दूर, यहाँ आना ही छोड़ दिए। मेरे बच्चे 2 साल से उसके अब्बू से मिले नहीं, देखे नहीं, बहुत बड़ी तकलीफ में हूँ। प्लीज़ मुझे ऐसा कुछ बताइए जी, इस मुसीबत से दूर हो जाऊँ। खुदा हाफिज़। मैं रे रोड में रह रही हूँ, ब्रिज के ऊपर, शहनाज नाम है मेरा। हमारी बहन ने सवाल पूछा है कि उनके शौहर ने उनको छोड़ दिया है और अब उनसे मिलने के लिए नहीं आते, वो तकलीफ़ में हैं, उन्हें क्या करना है। जाहिर है कि सिर्फ एक तरफ की या एक फरीक की बात सुनकर कोई फ़ैसला कुन बात नहीं कही जा सकती। आप अपनी बात लेकर अपने शौहर के साथ कोशिश करें कि राबता हो जाए और उनको लेकर अपने इलाके के आलिम दीन के पास जाएं और फिर मसले का हल तलाश करें। अपने ख़ानदान और अपने ससुराल वालों में से बुज़ुर्गों को बिठाएं ताकि आप दोनों के दरमियान जिसकी गलती हो उसको ये दोनों ख़ानदान के बुज़ुर्गान बैठकर समझाएं, उन गलतियों का इजाला किया जाए और फिर आपकी ज़िंदगी अच्छी तरह से गुज़र सके। मैं
उन लोगों से ये बात कहना चाहूँगा कि जो लोग, जाहिर है कभी कभी ऐसा होता है कि शौहर ज़ौजा के दरमियान किसी किस्म का कोई इख्तलाफ़ पैदा हो जाता है, लेकिन इस इख्तलाफ के ये माना नहीं है कि जिम्मेदारियाँ ख़त्म हो जाएँ। हम ये सोचते हैं या बहुत से लोगों के जहनों में ये तसव्वुर है, हम अगर दूर चले जाएँ तो फिर बच्चों की या ज़ौजा की जिम्मेदारी हम पर नहीं रह जाएगी। ऐसा नहीं है। हम दुनिया के किसी भी कोने में जाकर बैठ जाएं, जिन ज़ौजा और बच्चों को हम इस दुनिया में लेके आए या जिस ज़ौजा से हमने अक़्द किया है, उनका ख़र्चा देना, उनकी ज़िम्मेदारी को पूरा करना, ये तो हम पर फ़र्ज़ है, वाजिब है। हत्ता अगर कोई शख्स अपनी ज़ौजा को तलाक भी दे दे, फिर भी बच्चों का ख़र्चा तो उसको देना है। तलाक शौहर ज़ौजा में हुई है, बाप बेटे में या बाप बेटी में नहीं हुई है। लिहाजा ये सोचकर हम किसी कोने में जाकर बैठ जाएं कि अब हम पर कोई जिम्मेदारी नहीं है, ऐसा नहीं है। कुरान मजीद सूरह बकरा आयत नंबर 229 साफ लफ्ज़ों में कुरान मजीद कह रहा है कि जिम्मेदारी है कि या तो फ़इम्साकुम बिमारूफ औ तसरीहुम बिएहसान, या तो अच्छी तरह से ज़ौजा को अपने घर में रखें, या अगर नहीं रख सकते तो छोड़कर नहीं रह सकते, बल्कि तसरीहुम बे एहसान, नेकियों के साथ उसको रुखसत करना होगा, तलाक देकर उसको आज़ाद करना होगा। हम ये नहीं हो सकता कि साथ में भी ना रहें और ज़ौजा को तलाक भी ना दें, नहीं, हमको एक काम करना है, या अच्छी तरह से अपनी घरेलू ज़िंदगी को आबाद रखें, या अगर किसी बिना पे नहीं साथ रहना है तो फिर उसका ख़र्चा उसको दीजिए और उस खर्चे के साथ फिर उसको आज़ाद कीजिए। लिहाजा हमको ये बात अच्छी तरह समझने की ज़रूरत है कि किसी भी इंसान के आँख बंद कर लेने से मुश्किलात ख़त्म नहीं होती हैं। आपस में मिलकर बैठिए, आपस की मुश्किलात को हल करने की कोशिश कीजिए, ना हल हो पाए तो फिर इलाके के आलिम दीन या फिर उनसे बड़े बुज़ुर्ग उलमा के पास आप आकर बैठें, इंशाअल्लाह परवरदिगार चाहेगा आपकी मुश्किलात हल हो जाएंगी। आइए अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि कहाँ से आया है। अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई और मौलाना साहब, मैं नॉर्थ अमेरिका से बोल रही हूँ, सुल्ताना देवी। मेरा सवाल ये है कि आजकल एक ड्रामा आ रहा है, हुर्रम सुल्तान, तुर्की का है वो। उसमें दिखाया जा रहा है कि मर्दों की जो बादशाह होते हैं, इनकी शादी नहीं होती है, वो कनीजें उनके पास भेज दी जाती हैं, फिर वो औलादे उनकी होती हैं, ना निकाह होता है ना शादी होती है। तो क्या वो औलादे जायज़ हैं या क्या सिलसिला है? ये तो मुसलमान हुकूमतों का दिखा रहे हैं, लेकिन इस किस्म की चीज़ें जो कनीज़ें इनके पास जो आती हैं लूट मार करके, जो जंगों में जीतते हैं, जो भी होता है, तो वो कनीज़ों से क्या निकाह जायज़ नहीं? निकाह कनीज़ें इसी तरीके से नहीं रह सकती हैं उनके हरम में बगैर निकाह की? शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। हमारी बहन ने किसी फिल्म का तस्करा किया है कि उस फिल्म में मुसलमानों की तस्वीर या मुसलमानों का चेहरा मस्ख करके पेश किया जा रहा है, जैसा कि हमारी बहन ने बयान किया। हमें ऐसी फिल्मों से और ऐसे मौक़ों से दूर रहने की ज़रूरत है कि जहां पर इस्लाम को बदनाम किया जा रहा हो, और फिर ज़रूरत है कि ऐसे मौक़ों पर इस्लाम की सही तस्वीर को ले जाकर पेश किया जाए। आप इस फिल्म को भी, और अगर इसमें कोई ऐसा इख्तलाफी पॉइंट है तो उसको भी आप भेजिए, ताकि उसके ज़रिए से ये बात दरियाफ्त की जाए कि इसमें कौन सी मुश्किल है। अलबत्ता जहाँ तक कनीज़ों की बात है, तो इस्लाम ने कनीज़ों को ज़ौजा के तौर पे एक्सेप्ट किया है और उसके लिए अपने ख़ास कवानीन है जो आज के दौर में मुमकिन ही नहीं है। ये गुज़िश्ता दौर में होता था कि जहाँ पर कनीज़ों का कॉन्सेप्ट पाया जाता था, आज के दौर में उसकी न ज़रूरत है न ही उसके लिए कोई मौका है। आइए अगला सवाल लेते हैं, कहाँ से आया है। अस्सलाम वालेकुम, मैं अमराज़। मेरा सवाल ये है कि मैं एक साल से बीमार हूँ, नमाज भी पढ़ती हूँ, दुआएं भी पढ़ती हूँ, सदका भी देती हूँ, इमाम का सदका भी रखती हूँ, लेकिन मेरा बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही। तो आप मुझे बताएं कि ऐसा मेरे साथ क्यों है? मेरी बहन ने पूछा है कि तमाम इबादतों के बावजूद बीमारी क्यों है। कुरान मजीद भी ये कह रहा है कि वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, यानी शिफा देना।
قرآن مجید بھی یہ بات کہہ رہا ہے کہ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، اس کے معنی ہے کہ شفا دینا اللہ کا کام ہے، آپ پروردگار سے لو لگائیں، پروردگار سے التماس کریں، شاید آپ ایک آزمائش کے دور سے گزر رہی ہیں، خداوند کریم آپ کو اس مشکل دور سے نجات عنایت فرمائے اور جلد از جلد آپ کو شفا کامل عنایت ہو جائے۔ آئیے اگلا سوال معلوم کریں کہاں سے آیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب میرا نام سید مزمل ہے، میرا ایک سوال ہے کہ اگر بارہ امام سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کچھ اعمال ہے یا نمازیں کچھ ہے تو پلیز میرے کو بتائیے۔ انسان اپنے کردار اور اپنی عبادتوں میں بہترین ہو جائے تو یقیناً آقا خود اپنی زیارت کا شرف اسے عطا کرتی ہیں۔ آپ واجبات کی ادائیگی اور محرمات سے پرہیز اپنی زندگی میں اختیار کریں، ملاقات کا شرف دینا یہ آقا کا کام ہے۔ لہٰذا انشاءاللہ ہم دعا کریں گے کہ پروردگار ہم سب کو اور آپ کو بھی آقا کی زیارت کا شرف اور موقع عنایت فرمائے، ہم سب بھی آقا کی خدمت میں اپنے کو پہنچا سکیں۔ آئیے اگلا سوال لیتے ہیں، کہاں سے آیا ہے؟ جی السلام علیکم۔ میرا نام رضا مرچنٹ ہے اور میں گجرات سے ہوں۔ مجھے سوال یہ تھا کہ بینک سے لون اپن لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے، کیونکہ وہ کس انٹرسٹ چارج کرتے ہیں، سروس چارج کرتے ہیں، ہر چیز چارج کرتے ہیں، تو ایسی حال صورت میں کیا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ کہیں سے بھی بزنس فائنینس ایزیلی اکوائرڈ نہیں ہوتا ہے، موسٹلی جو ہے وہ بینک سے ہی اکوائرڈ ہوتا ہے، تو اس حالت صورت میں کیا ہم کریں؟ جی، ہمارے بھائی نے پوچھا ہے کیا بینک سے لون لینا جبکہ وہاں پہ انٹرسٹ دینا پڑتا ہے ہمارے لیے جائز ہے؟ اگر آپ کے لیے ضروری ہو جائے اور آپ کو لون ہی لینا پڑے تو کوشش کریں کہ وداؤٹ انٹرسٹ لون ملے۔ اگر نہیں مل سکتا، جیسا کہ نہیں ممکن ہے، آپ اصل لون کو ادا کرنے کی نیت کے ساتھ لیں، اور چونکہ قانون ہے لہٰذا اس کے مطابق پھر اگر آپ اس انٹرسٹ کو بھی ادا کر رہے ہوں تو کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن جب ضرورت ہو تبھی آپ اس طرح کا انٹرسٹ کے ساتھ لون لیں۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ جا رہے ہیں بہت ہی مختصر سے بریک پہ، لیکن آپ کہیں نہیں جائیے، کیونکہ آپ ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ بریک کے درمیان جو باتیں بتائی جاتی ہیں بہت اہم ہوتی ہیں۔ ہم ابھی گئے، ابھی حاضر ہوتے ہیں۔